दोस्तों, ये लड़का और लड़की स्कूटी से जा रहे थे। तभी ये लड़का गाड़ी रोककर लड़की को उतार देता है। तभी पीछे से एक लड़का लड़की के बैग से पैसा निकाल लेता है। तब ये लड़का कहता है कि आगे ना पुलिस की चेकिंग चल रहा है, आप एक काम करो, वहाँ तक आप पैदल चले जाओ। तब ये लड़की बोलती है कि आप तो पूरे पैसे लोगे। लड़के ने कहा थोड़े कम पैसे ही दे देना, और क्या कर सकते हैं। ये लड़की अपना बैग चेक करती है, बैग से पैसे चोरी हो गए थे। ये लड़का कहता है और पैसे कभी और दे देना, वैसे भी आपके पैसे चोरी हो गए हैं। लड़की वहाँ से चली जाती है। ये दोनों लड़का पैसे लेकर चले जाते हैं। दूसरे दिन एक लड़की के साथ पहले की तरह स्कैम करने लग। बार इस लड़के के साथ है ऐसा हो जाता है। इसे देखने से पहले जो भी अपने माँ के चरणों में जन्नत मानते हैं, वही इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। लास्ट में ये लड़की एक पुलिस वाली निकलती है और इस लड़के को पकड़कर जेल में डाल देता है।